एक्टिंग तो अच्छी, सुशांत की एक्टिंग तो अच्छी है, सुशांत की एक्टिंग बढ़िया है, बट कृति का थोड़ा एक्टिंग में प्रॉब्लम रहा है। सुशांत सिंह का एक्टिंग अच्छा है बट मूवी में कुछ स्टोरी ही नहीं है ना, कुछ भी ना कोई स्टोरी है ना कुछ सस्पेंस है, कुछ भी नहीं है ऐसा। एकदम फर्स्ट हाफ पूरा बेकार है, बोरिंग है। स्टोरी थोड़ी पुरानी थी, अच्छी भी लगी देखने में। गाने में एंडिंग में थोड़ा डांस करने का मूड किया है, ऑसम था लगा मूवी तो। या सुशांत वाज ऑसम, जो विलन बना था लाइक वो भी बहुत अच्छा था, मतलब उसकी एक्टिंग कह सकते हैं कि मतलब अच्छी थी विलन के लिए। अच्छी नहीं थी पिक्चर, अच्छी नहीं लगी बहुत, किसी की एक्टिंग अच्छी नहीं थी, कुछ भी अच्छी नहीं था पिक्चर में, इतना बोरिंग स्टोरी था। सॉन्ग्स भी अच्छे नहीं थे, एक गाना लास्ट में अच्छा था तो फिर लास्ट में दे दिया। आई डिडंट लाइक द मूवी। मूवी अच्छी है, मुझे इसमें कीर्ति और सुशांत की केमिस्ट्री बहुत अच्छी लगी है, लव बर्ड्स है दोनों की, और जो नेगेटिव कैरेक्टर जो कर रहा है बंदा, इट्स अ वेरी स्टैंडिंग आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस है उसका। और मूवी में ऐसे स्टोरी तो क्या सीक्वेंस कॉमन वाइज चल रहा है, कुछ नई चीज़ नहीं आ रही है अभी, तो जो आना चाहिए ना वो चीज़ नहीं है, सब कॉपीराइट करके देन इधर से उधर करके और स्टोरी बनाते जा रहे हैं। सॉन्ग्स अच्छे हैं इसमें, एक दो सॉन्ग्स बहुत अच्छे हैं, और डांसिंग अच्छा है, परफॉर्मेंस अच्छी है, केमिस्ट्री बहुत अच्छी है। सो एक बार मैं चाहूँगा कि आप जरूर देखें जाकर आपका। मूवी तो अच्छी है यार। एक्टिंग किसकी एक्टिंग सबसे ज़्यादा पसंद है? मुझे सुशांत राजपूत इसकी मूवी अच्छी लगी। अच्छा, और दीपिका पादुकोण? हाँ ये भी अच्छी लगी, डांस इसके अच्छे लगे मुझे गाने में।